पड़ती है हर जगह से, पता है। उसको हाँ ट्रिगर नीचे बंदा है, कंट्रोल बंदा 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 है। झूले पे ले ले ले। अबे नीचे गिर गया यार बेंचोद। किधर है? कहाँ मार्क पे है? मार्क। मेरे नीचे गिरी यार, गिरी। और बंदे कैप्टन है, होंगे। कैप्टन है। अरे हेली और ऊपर भी अटक होंगे गई। इसके बंदे। एटीएस दो मुझे। Location marked. इधर साइड वाले पे मार रहे हैं ना, इसके लिए दिक्कत अरे है। एक ही लगा के ले, एक ही लगा के जाओ, उनसे कौन हटेगा स्टेडियम वालों से। कूद रहे कूद रहे कूद रहे, वो कूदे, आ जाओ। हाँ सामने लेफ्ट से आओ, खुले में लेफ्ट से आओ, देखो लेफ्ट से आओ। सारे बंदे। तीन नॉक है, तीन। एक और आगे बंदा। नाइस नाइस, आगे पलटन खत्म कर। खत्म। एक इधर है, Location marked. इधर है। Location marked. अरे यार बेंच हर जगह से बढ़िया, स्मोक ही नहीं है। क्रैक थोड़ा आराम से क्रैक, मरियो मत। एक उनका नॉक है। जोन जा रहा हूँ। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, खेलो खेलो अपना खेलो, कोई दिक्कत नहीं। लेफ्ट पत्थर जा सकता है, क्रैक क्रैक लेफ्ट पत्थर आ जाओ, मार दो। साइरस है, क्रैक तू रिवाइव दे, तुम लोग होल्ड करो, क्रैक तू रिवाइव दे, चल। किधर है, किधर है? क्रैक हाथ। हाँ कर दे, चल। मार दो, जाके मार दो, हटाओ। चलो हटाओ। ये लोग ग्रीन पे, चर्च गेट पे आओ। चर्च गेट पे बंदा है। हम्म। हाँ वो आगे साइड में आओ। आजा इसको ले। वर्डी भाग गया मैंने। पीछे अरे एक गोली पे मार सकते हो। कहाँ है? नाइस। अरे मैं इधर ही हूँ, आ ही रहा हूँ, आते आते आजा। हाँ तो आराम से आना, तो पहले ही बोला था वहां हेली पे फोड़ बंदे दिए, थे, क्या हेली है। फोड़ दिए। नाइस। जोन है ना हेली, जल्दी ये लोग लूट के आ जाए। नाइस रे। एक आध बेच सकते हैं ना, क्योंकि दोनों होके ना अपने वही। ये लो अंदर ही है, दो ही ले लो। मुझे पता नहीं स्पीकर कैसे काम कर रहा है। तो गाड़ी है सामने गाड़ी है। मार नाइस पूरा मार। एक ही है और है। नेट कर रहा है। पीछे। वॉइड भाई इधर। नेट तुम भी नेट करो। एक और चल एक और है। घुसो। आ जाओ वॉइड। ये रहा। इधर एक गोली का। नहीं एक गोली लगा है, आराम से, इजी है। ले लेगा। नाइस। चल बढ़िया भाई, अग दिया था वो शील्ड है। बैठ जा। तेरा किल चोरी हो गया, कोई बात नहीं, पलटन के 2 बंदे फिनिश है, ठीक है, चिल मारो। Location marked. ऊपर है, अभी बंदा ऊपर है। हाँ देख के, अभी एक बंदा ऊपर है। एक फेंका हो। नाइस। अरे गलत है। मेरे साइड से किसी बंदे ना आ जाए। श्रीवन तुझे नहीं मरना था, पता है। गलत मार गया मैं, एडीएस पे भी मारा, पता है। बैट बना के दिया। वो बीच में है। अबे अरे वाइड भाई डाल हिलो के मत। मारो। किल चोरी होगा। अरे अबे ले लो, 2v2 हटाओ। किधर है? वर्ड ऊपर है, वर्ड ऊपर है। नीचे जाओ। नीचे नेट कर दे बीच में, नीचे। चल मार। नाइस। एक और बचा। अरे क्रैक मार। नाइस भाई। वो भी होंगे तो भाई फील बंटवारा कर ले। ले जहाँ 2 बंदा है, जहाँ 2 टीम है। हेली है। उठा घुमाओ।
पानी में कूदेंगे। मैं आगे जा रहा हूँ। आजा आजा आ गया। चौपर नीचे उतारना तो भूल ही जाते हो। एक उस साइड Location उतर रहा। marked. किस साइड? अरे 11 इधर है, सीढ़ियों पे सीढ़ियों Location पे। marked. नीचे काम और हो रहा कहाँ खत्म? है भाई। एक ही है। एक ही है। बाहर पड़ गई उसकी। अबे ऐसे मत जाओ, एक गोली का ये बंदा। ऐसे मत जाओ, हॉस्पिटल में उसके बंदे हैं। Location marked L. आना वन आगे एचपी। क्या? अबे दूर से पड़ गई, दूर आओ, से पड़ आओ। गई, ऊपर आ। देख के दोनों 60 दोनों देख के मैं इधर हूँ। 57 नहीं, इसका नहीं है। नहीं है, उल्टा किसी इसको। वो तो भाग रहा। इधर 57 सामने की तरफ भागा। अबे नहीं नहीं। नाइस। बढ़िया। तुम लोग भाई एक बंदे को डालो देख के ऐसे पागल हो जाते हो, ऐसे बेंचो जैसे लोनिया लोनिया दिखा के भागे तो मैं चूत लेने भागते हो उसकी बेंचो। बोल लो और बंदे। मैंने डैमेज किया, हॉस्पिटल के बंदों को डैमेज किया, दल्ला बेंचो दूर से स्नाइपर मार दिया वो ऊपर वाला। क्रैक का भाई होगा। अबे ट्रेगर को। ए भाई क्या देख कर रहा है रहे रे? हो? इस बवासीर का ड्राइविंग देख रहे हो? इसको लाइसेंस नए और दिया। ऊपर हाँ, ऊपर MK भगाओ भगाओ भगाओ। अरे यहाँ से मर भगाओ, जाएगी। भगाओ, भगाओ। नहीं नहीं नहीं, भगा लो एज पे। यही है, यही है, मत भगा, मत भगा अभी चीज पे। रोक दे। मरवाएगा मरवाएगा। भगवान बचा ले, आज बचा ले। भाई सीट चेंज। टूट जाएगी टूट जाएगी टूट अरे जाएगी। लाडले। 25 है, 22 है। अरे उसके एक बंदे को क्या डैमेज दिया हूँ मैं। तो क्यों मत भी कहीं पे। भाई भाई तू रोक दे भाई। बंदा भाई, बंदा भाई, सामने बंदे रोक पत्थर दे पे रोक पत्थर दे पे रोक बंदे। दे रोक दे। डैमेज है गाड़ी डैमेज है, बहुत डैमेज है भाई। तू सामने लैंड करा दे पत्थर पे। बस। Location marked. हाँ हाँ नहीं, मैं और एग्जैक्ट देख लेंगे इनको। नेट अभी आ रेडी है रहा ना? अभी आ रहा। नीचे से पड़ गई नीचे से। अरे नीचे से पार है, रुक रुक। हाँ क्रैक भाई है। मैं जोन में हूँ। आगे जाओ, मैं पैदल। पर रहा। ना देख के ना देख फटेगी। के अरे देख के। अबे चला ना। फट जाएगी। अबे हटो, फट जाएगी चोमो। मैं कूदा लो, बच भाई गया। मैंने इसको क्रैक बोला पड़ फट जाएगी, सुनता नहीं है, सुनता ही सुनता नहीं। नहीं है। 23% है।